तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो मैं कल के वीडियो में पढ़ा दिया था रेगुलेशन कंडक्शन ऑफ हार्ट बीट बता दिया था। मतलब सारा चीज़ कंप्लीट कर दिया था। 2 पार्ट उसका है, जो अगर नहीं देखे होंगे आप लोग कल जाकर देख लीजिएगा। कंडक्शन जरूर पढ़ा दिया था पिछले क्लास में। उसके बाद मैंने बोला था कि रेगुलेशन पढ़ाना है। उस पर हम बोले ही थे कि मैक्सिमम 3 से 4 वीडियो में चैप्टर का मतलब ख़त्म नहीं थे, इसको बचा भी दे। रेगुलेशन है, उसके बाद हार्ट साउंड है, उसके बाद कार्डियक एक्टिविटी है, सब कुछ है। बस 3 से 4 बोले, 3 से 4 करा जितना हो सकता है बोले थे। अगर 30-30 मिनट का वीडियो है, अगर 3 से 4 25-20 मिनट का आता है तो 4-5 हो सकता है। जो मैक्सिमम से मैक्सिमम वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे, तो आप लोग को ज़्यादा लेक्चर इंतजार नहीं करना पड़े। और मैं बोला था कि कल के या परसों के वीडियो में ही अपलोड कर देंगे। देख रहे हैं आप भी खुला हुआ है, लेकिन तब भी मैं सोचा कि वीडियो बना देता हूँ। कल ही वीडियो शायद अपलोड हुआ है, कल शाम में अपलोड किए हैं। तो शायद अभी एक अब आज भी एक वीडियो अपलोड हो जाएगा। बनाते हैं, देखते हैं क्या होता है, नहीं होता है, ऐसा बनता है नहीं बनता है, जो होता है देखते हैं पहले। तो चलिए, ज़्यादा समय बर्बाद नहीं कर रहे हैं और आपको हम वो पढ़ाते हैं रेगुलेशन ऑफ हार्ट बीट। तो वो सारे बनाते हैं क्या है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। इसका नाम है रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी, जो टॉपिक बताए थे कल पढ़ाए थे ना कंडक्शन। अब कल कंडक्शन ऑफ हार्ट बीट बता दिए, तो आज रेगुलेशन ऑफ हार्ट बीट वो की बात हमें पढ़ाना है। उसके बाद हम पढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा पूरे डायग्राम बनेगा, एक पूरा चार्ट है। चार्ट से आपको याद रखना होगा, समझना होगा। तो पहला तो याद रखना होगा कि रेगुलेशन सेंटर कहाँ होता है। तो वो 2-3 पॉइंट पहले उससे देख लेते याद कर लीजिए। लिखिएगा साथ साथ, तो समझाने में कुछ समय लगेगा, लिखने का समय नहीं लगेगा। आप लिख लीजिए जल्दी।
दिख रहा होगा अच्छा से, देखिए देखिए नहीं लिखेंगे तो वीडियो को पॉज कीजिए और लिखिए, तो हम आगे समझाते हैं। पहले तो बताना है रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी, हमारे जो हार्ट में जो एक्टिविटी होते हैं उसका रेगुलेशन कैसे होता है। पहला नंबर रेगुलेटिंग सेंटर कहाँ है, तो मेडुला ऑब्लिंगेटा होता है, वो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं। जब लोकोमोशन मूवमेंट जब पढ़ाएंगे ना उसमें हम बता देंगे या इसकी न्यूरल कंट्रोल कोऑर्डिनेशन, वहाँ पर जो भी चैप्टर आने वाला है वहाँ पर आपका इतना तो कॉमन सेंस हुआ कि इसको सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोलते हैं। इसके अंदर मेडुला ऑब्लिंगेटा प्रेजेंट होता है, उसमें पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है, जिससे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम होता है, इन्फ्लेमेटरी नर्वस सिस्टम। और ये देखिए ये इसका जो हार्ट का जो एक्टिविटी है ना वो हमारे कंट्रोल में नहीं, वो ऑटोनोमिक है, वो अपने आप चलता है, अपने आप बंद होता है, मतलब बंद नहीं होता, विट करता है, बंद होता है तो आप डेथ हो जाएगा, तो ऑटोनोमिक ही है। ये पैरासिम्पैथेटिक है, इसके ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के दो पार्ट होते हैं, पैरासिम्पैथेटिक और सिम्पैथेटिक। वो जब आगे बढ़िएगा ना तो उसमें है, जब यहाँ पर जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे ना उसमें है इसके दो पार्ट होते हैं, पैरासिम्पैथेटिक और सिम्पैथेटिक। पैरासिम्पैथेटिक रेस्टिंग बोलते हैं, पहले सिम्पैथेटिक समझा देते हैं। इसको इमरजेंसी में जो काम करता है उसको सिम्पैथेटिक बोलते हैं। इसमें एक्सीलरेटरी, नाम ही एक्सीलरेटरी, इमरजेंसी मतलब होता है जल्दी इमरजेंसी में जल्दी से भी कोई काम होता है, इसको एक्सीलरेटरी नाम बोलते हैं। जो स्पाइनल कॉर्ड पे स्पाइनल में प्रेजेंट होता है। इसमें आते हैं दो एपिनेफ्रिन और नॉन एपिनेफ्रिन होगा जो इंक्रीज करता है हार्ट बीट को, इमरजेंसी में भी हार्ट बीट को इंक्रीज ये होगा। पैरासिम्पैथेटिक रेस्टिंग में ये आराम से काम करता है, तो भेगास में क्रेनियल में हमारे प्रेजेंट होते हैं, भेगास में जो रिलीज करता है एसिटिल कोलिन, जो कि डिक्रीज करता है हार्ट रेट को, जो मैक्सिमम 70-75 होता है। ये ठीक है, 70-75 ठीक है। जो बोले थे ऐसे नोट जो कल पढ़ाए थे वो अगर कट जाता है कुछ हो जाता है तो कल के वीडियो के साथ देखेंगे वो 100 हो जाता है, 100 पर मिनट हो जाता है, वो तो फिर बहुत हो जाता है। ये ये डिक्रीज कर जाता है और 70 से 75 तक कम हो जाता है, इसलिए इतना रहना चाहिए, ये इंक्रीज कर देता है सिम्पैथेटिक। तो ये था। इसके बाद हम आगे हार्मोनल रेगुलेशन पढ़ाते हैं, इसको लिख लीजिए 1 मिनट और समय, जल्दी से ना लिखिए हम आगे बढ़ेंगे। नहीं समझेंगे तो हमको कमेंट में बताइएगा। अभी जो स्लाइड मिटाए हैं उसमें अगर कुछ गलत हुआ होगा तो आप लोग एक बार NCERT पढ़ लीजिएगा, शायद हमको लग रहा है कि कुछ समझाने में आपको गलती की, नहीं सही होगा, सही बताएं। अगर बाई चांस अगर कुछ को लग रहा हो तो आप NCERT साथ साथ कवर किया कीजिए। अभी के वीडियो में ही ना आप जो पीछे पढ़ाएँ उसके साथ साथ NCERT कवर किया कीजिए, पढ़िए आप, उससे पता चलेगा कि हम जो पॉइंट पढ़ा रहे हैं मैच कर रहा है नहीं कर रहा है, कुछ छूट रहा भी है, कि कुछ पॉइंट हमसे छूट भी जाएगा वो आपको NCERT से लाइन कवर कीजिएगा, लाइन बाय लाइन पढ़िएगा, वो समझ जाइएगा। इससे अच्छा रहता है कि जब हम वीडियो बता देते हैं उस बार NCERT से वो टॉपिक को एक बार कवर कर लिया कीजिए, अपने से NCERT लाइन वाला पढ़ लीजिए, उससे पता आप समझ भी जाइएगा, लाइन बाय लाइन को याद भी रख लीजिएगा, और बाई चांस कुछ पॉइंट छूट जाता है तो उसको आप अपने नोट्स में ऐड कर लीजिए, तो वो भी फ़ायदा हो जाएगा। तो चलिए मिलते मतलब आगे पढ़ते हैं हार्मोनल रेगुलेशन। तो शोल्डर भी दर्द हो रहा है, चलिए तो हार्मोनल रेगुलेशन आगे पढ़ते हैं। इसमें 3 पॉइंट है हार्मोनल रेगुलेशन के, 3 पॉइंट है, उसको हम आगे पढ़ते हैं।
हार्मोनल रेगुलेशन है। चलिए यहाँ हार्मोनल रेगुलेशन है। पहला नंबर पर ये किडनी है। ये किडनी के ऊपर एडर्नल मेडुला प्रेजेंट होते हैं, ग्लैंड होते हैं, ग्लैंड का एडर्नल मेडुला प्रेजेंट होते हैं। एडर्नल मेडुला क्या करते हैं, एडर्नलिन एंड नोराड्रेनालिन रिलीज करते हैं। ये दो तरह के हार्मोन है, ये रिलीज करते हैं और इसके रिलीज के कारण हार्ट बीट का इंक्रीज हो जाता है। तो बस इतना आपको याद रखना है कि एडर्नल मेडुला एडर्नलिन और नोराड्रेनालिन रिलीज करते हैं तो हार्ट बीट इंक्रीज हो जाता है, बस इतना याद रखना है। ये थायराइड ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड रिलीज करते हैं हार्मोन थायरोक्सिन, और ये दोनों ये सब हार्मोन है, थायरोक्सिन हार्मोन ये रिलीज करते हैं हार्मोन थायरोक्सिन, जो दो काम करते हैं। पहला तो बेसल मेटाबॉलिक रेट को बीएमआर सुने होंगे, उसको इंक्रीज करता है, और दूसरा काम करता है हार्ट बीट को भी इंक्रीज करता है। ये दोनों काम होते हैं। हार्ट बीट इंक्रीज जब बच्चा जन्म लेता है उस समय देखेंगे, जब बच्चा जन्म से माँ के पेट से निकलता है तो वहाँ पर उसका हार्ट बीट देखिएगा बहुत इंक्रीज करते रहता है, धक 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 धक, बहुत जल्दी हार्ट बीट इंक्रीज मतलब हार्ट बीट करता है। तो वो बच्चा में इंक्रीज करता है तो जल्दी होता है, और धीरे ओल्ड एज जब बूढ़े हो जाएंगे तो बूढ़े लोग को देखिएगा हार्ट बीट आराम से चलता है, आराम से चलता है, पता ही नहीं चलता है कि उनका हार्ट बीट चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो बहुत लो हो जाता है ओल्ड एज में, और बच्चा में जब रहता है तो बहुत फास्ट रहता है। तो ये याद रखिएगा हार्ट बीट ये दोनों के बाद। ये बता दिए थायराइड ग्लैंड क्या रिलीज करता है, थायरोक्सिन रिलीज करता है, ये काम क्या करता है, तो बेसल मेटाबॉलिक रेट को इंक्रीज करता है, हार्ट बीट को इंक्रीज करता है। किडनी के ऊपर एडर्नल मेडुला प्रेजेंट होते हैं जो क्या रिलीज करता है, एड्रेनालिन एंड नोराड्रेनालिन रिलीज करता है। इसके कारण क्या होता है, तो इंक्रीज ऑफ हार्ट बीट होता है। ये 3 पॉइंट था, ये याद रखना है। और पीछे वाला पॉइंट आपको याद रखना है, इसमें सब समझाए हैं, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि हम कॉन्सेप्चुअल है, कोई कॉन्सेप्ट पॉइंट टू पॉइंट है वो आपको याद रखना है और समझना है। ये 3 पॉइंट है, उसको लिखिए, फिर हम आगे साउंड शायद बढ़ा देते हैं, साउंड का कुछ पार्ट बता देते हैं। इसमें वीडियो का साउंड अगर कवर करेंगे शायद तो बहुत हो जाएगा, लेकिन देखते हैं जितना होता है कवर करते हैं। उसके बाद कल भी वीडियो दे देंगे, कल संडे है तो कल तो मेरा क्लास बंद ही गया, कल भी वीडियो में दे देंगे, उससे कवर हो जाएगा। आप लोग चलिए इसको लिखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अच्छा सॉरी, लिखने का तो समय मैंने पहले ही दे दिया, जाना था ना। हार्ट साउंड के बारे में दो पॉइंट जो है वो NCERT से कुछ लैंग्वेज वाइज लिखना है, वो मैं लिख देता हूँ। NCERT से देख के क्या है नहीं है, वो NCERT से एक बार देख लेते हैं, उसको हम लिख देते हैं, और उसके बाद हम डिफरेंस बता देंगे, कौन साउंड फर्स्ट है सेकंड है, उसका डिफरेंस क्या क्या है, तो सारा चीज़ बता के इसको वहाँ समाप्त कर देंगे। उसके बाद हम कार्डियक साइकिल कल के वीडियो में पढ़ेंगे। उसके बाद कार्डियक साइकिल के बाद एक डिस्ट्रिक्ट वॉल्यूम टाइप का वो कंप्लीट करते हुए वीडियो चैप्टर को समाप्त कर देंगे शायद। हाँ, उसका देखते हैं क्या है। NCERT का मैं 2 पॉइंट देख देता हूँ।
दो पॉइंट है एनसीईआरटी में देख के लिखे हैं। ड्यूरिंग इच कार्डियक साइकिल टू प्रोमिनेंट साउंड आर प्रोड्यूस विच कैन बी इजीली हर्ड क्लोज टू द। इसके कहने का मतलब है, मर्दम बोल रहे थे, इसके कहने का मतलब है हर्ड साउंड है ड्यूरिंग इच कार्डियक साइकिल टू प्रोमिनेंट है, मतलब जब हमारा कार्डियक साइकिल चलता है, कार्डियक एक्टिविटी होता है, तो दो तरह के प्रोमिनेंट साउंड निकलते हैं जो कि बच्चे में या कोई भी चीज़ में कोई भी पर्सन आप स्टेथोस्कोप लगा के सुन सकते हैं, मतलब उनका हार्ट का जो साउंड है ना वो सुन सकते हैं। यही है कि टू प्रोमिनेंट साउंड आर प्रोड्यूस, यहाँ पर टू साउंड प्रोड्यूस होते हैं विच कैन बी इजीली, आराम से आप सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप के द्वारा। और इसके बाद दिस साउंड ऑफ क्रेनियल डायग्नोसिस, ये क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो साउंड हार्ट बीट से निकलते हैं वो क्या होता है, क्रेनियल डायग्नोसिस क्या होता है। ये तो ये माना जाए, ये तो और ऑब्वियस सी बात है, कुछ यहाँ पर कोई क्वेश्चन बनने लायक नहीं है, लेकिन हाँ अगर बनाना चाहेगा तो कुछ देगा जो साउंड निकलता है वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट से होते हैं, स्टेथोस्कोप से होते हैं। ये दो पार्ट है, इसको शायद लिख लिए नहीं लिखेंगे तो वीडियो को पॉज कीजिए, लिखिएगा तो फिर हम मतलब फर्स्ट साउंड कौन है, सेकेंड साउंड कौन है, उसके बारे में डिफरेंस बताते हैं और करते हैं, बताते हैं। मेरा माइक भी बंद हो गया है, अगर वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही होगी तो बोलिएगा, जहाँ से वीडियो देख लेते हैं, अगर आवाज़ क्लियर नहीं होगी तो उसके बारे में समझा दूँ, नहीं तो अगले वीडियो में समझा दूँगा, तो लिख देता हूँ क्या है नहीं, उसके बारे में बाद में बात करते हैं। माइक बंद हो गया, डाउन हो गया, इसमें बताते हैं। उसके बाद अब आवाज़ आ रही होगी तो समझ लीजिए, इसमें कुछ समझाना नहीं, अगर समझाना होगा तो बता बोल देंगे। फर्स्ट साउंड, फर्स्ट साउंड क्या होता है, लब। सेकेंड साउंड क्या होता है, लब डब लब डब लब डब आवाज़ करता है। ये क्या होता है, ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ कस्पिड और आर्टिकुलर वर्ब होता है। ये ड्यू टू क्लोजिंग सेमी ड्यूनर वर्ब होता है। सेमी ड्यूनर वर्ब जब बंद होते हैं तो डब आवाज़ करता है, डब जैसे सुनाई देगा। और अल्ट्रोवेंट्रिकुलर वर्ब जब क्लोज होगा तो लब सुनाई देगा। ये वेंट्रिकुलर सिस्टोलिक साउंड है, ये वेंट्रिकुलर डिस्टोलिक साउंड है। इसका पिच लो होता है, इसका पिच हाई होता है, इसका ड्यूरेशन शॉर्ट है, इसका ड्यूरेशन लंबा है। इसको आप याद रख लीजिएगा दोनों क्या है, इसमें और कुछ बड़ी बात नहीं है। मतलब एक होगा तो हम कल जो वीडियो पढ़ेंगे तो एक ग्राफ बता देंगे इसके शॉर्ट और पिच को लेके। पिच लंबा होगा तो ड्यूरेशन शॉर्ट हो जाता है, और पिच जब लो होगा तो ड्यूरेशन लंबा।
लॉन्ग हो जाएगा। उस साल हम डायग्राम देखे हैं, देखते हैं कहाँ, या यूट्यूब पर होगा, हम यूट्यूब पर देखते से आप लोगों को समझाते हैं, पढ़ाते हैं क्या है। तो हम भी खुद पढ़ भी रहे हैं, तो हमको ऐसा नहीं हम बड़े टीचर हैं या कुछ, उसमें कोशिश करेंगे कि अगर ग्राफ हो जाएगा तो उससे आप समझ लीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ याद रखिए इतना। और हमको तो नहीं लग रहा आवाज़ जा रहा होगा, नहीं जा रहा, बस लिख लीजिएगा। उसके बाद हम देख लेते हैं वीडियो में कहाँ से आवाज़ नहीं, उसके बाद वीडियो अगर नहीं होगा तो हम लिखे हुए नोट्स, उससे हम अगले वीडियो में आपको कॉन्सेप्चुअल समझा देंगे, आवाज़ दे देंगे, तो उससे आप समझ लीजिएगा। चलिए इतना ही था आज के वीडियो में, मिलते हैं अगले वीडियो में, तो बाय बाय। अगर हम वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो में कमेंट कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि शेयर करने से व्यू बनेगा तो मेरा भी मोटिवेशन बढ़ेगा वीडियो बनाने के लिए। तो रोज़ रोज़ वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तो बाय बाय, टेक केयर, बाय, थैंक यू, बाय।